उधर में आता। अरे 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 आराम से आराम से। हाय गाइस, फाइनली हम पानी से लिपटते फिरते फिसलने से बचते बचते हम लोग अभी यहाँ क्रॉस कर चुके हैं और अभी हम हेड कर रहे हैं। जूतों को बचा लिया हमने गीला होने से। और अभी हम हेड कर रहे हैं जेंटल वाटरफॉल के टुवर्ड्स। किस तरफ है किस तरफ है? अंदर ऊपर। हाँ एकदम जंगल जंगल वाला रास्ता। लोनावला बंद था मोस्ट ऑफ द पार्ट बिकॉज ऑफ द लॉकडाउन। टूरिज्म बैन है उधर। We are close. See, you can see the waterfall. बैरिकेड्स कैसे जंगलों में भटकता है वैसी वाली फीलिंग आ रही है मुझे। I mean a jungle, proper jungle. हाँ फोटोशूट भी करनी है। कपड़े बदलने को कुछ तो फायदा नहीं। सलोनी बस गिरना नहीं। सलोनी आराम से। आई एम ऑल्सो कमिंग। वेट What a view! पोज मत दे उधर। So guys, वाटरफॉल में नहाने के बाद the changed man, I mean changed clothes man. एंड मैंने नहीं आया बट मैंने भी चेंज कर लिया था फॉर अ फोटोशूट। अरे वाह सही है। हम लोगों ने बहुत मस्ती की। हम लोग पहाड़ियों में घूमे, देन वहाँ पे शूट किया। मैंने तो अलग अलग कपड़ों में किया एंड देन फिर वहाँ पे वाटरफॉल के अंदर स्विमिंग की। चलो चलो जल्दी जल्दी हमेशा हाँ जल्दी चल। हाँ हम तो उसको भी हमेशा खाए बट देखते हैं क्या मिलेगा। डिपेंड करता है। अभी हमें काफ़ी दूर तक ट्रैवल करके वापस जाना है। कितना अच्छा स्मेल आ रहा है ना। 5 बज रहे। कितना अच्छा मिट्टी का स्मेल आ रहा है ना। हाँ इधर से कहाँ जाना है? इधर चल उधर। नहीं उधर मेरे ख्याल से वो पड़ता है, इधर ही जाना है। मुझे तो लगता है यहाँ पे भी ज्यादा आ गए। नहीं नहीं ये वाला पेड़ था मेरे को पता है इतना। हाँ चल। मतलब अगर रास्ता है तो कहीं तो लीड करेगा, कहीं तो। नहीं नहीं आए थे ना। पहुंच गए। देखो पानी का। हाँ ये आया था ना। हाँ
वापस धूप आ गई, ज़रूरत भी है, एकदम गीले हो चुके हैं। वो सवनी ये क्या, देखा मैंने, तूने गिराया। ये ऐसे कैसे गिर सकता है? बात किसको कहते हैं? हाँ पहले मुझे लगा था हम फालतू इतना अंदर जा रहे हैं, बट अब लग रहा है बहुत हाँ, है ना? मज़ा आ गया। हाँ, मतलब स्पेशल मुझे लगा था कि बहता हुआ पानी देखने के लिए अंदर क्या रेंज बनता है। जाने से पहले तक ऐसा लगता है कि क्या ही है, जाने के बाद निकलने का मन नहीं करता। हाँ करेक्ट। 5 बज चुके हैं, ऑलमोस्ट बजने वाले हैं। मे बी अगर अभी हम निकलेंगे तो पुणे पहुंचने के लिए मे बी 6:30 तो लग ही जाएगा, कहीं नहीं गया। अच्छी निकल पाते हैं क्या, कितनी जल्दी निकलते हैं, या बीच में खाने वाने रुकेंगे तो फिर और लेट। भागने में बड़ा मजा आता है। भागना नहीं, आपके आज ही ओ हमको फिर अभी हर्डल पार करना है। ओ नो, जूते खोल के। हाँ बहुत मुश्किल है ये तो जूते की। जूते पहन के करो तो इजी है। हाँ जूते पहन के कर सकता है एक्चुअली। नहीं, बट मैं नहीं पहनी थी। अरे स्लिप वाटर प्रूफ शूज है क्या तेरे? नहीं, मेरे है, मुझे पता चल गया। तेरे वाटरप्रूफ है? यस, तू तो पहले से ही आया। मुझे लगा गीले हो सकते हैं, ऊपर तक पानी आएगा। Stop the video now. I want to have photos. इधर नहीं, और फोटो नहीं। No, I want to have it. Then just वादी। रास्ता भटक गए थे, लोकल से थोड़ी मदद ली, देखते हैं सही हम जगह। रास्ता भटक गए तो उसका भी वीडियो ले रहे हैं। हाँ यस, नहीं बता रहा हूँ प्रिकॉशन के लिए। हाँ? ताकि तुम्हें पता रहे तुम कहाँ से आओ। हाँ करेक्ट।